हिंदुस्तान की संतान है हम, शेर सा रुतबा रखते हैं, तो जैसे पाकिस्तानी को अपने पैर के नीचे रखते हैं। गुब्बारे की तरह हो तुम पाकिस्तानी, जो जरा सी सांस में फूल जाते हो। थोड़ी सी बुलंदी मिली नहीं, अपनी औकात भूल जाते हो। अगर हिंदुस्तानी अपना बाबूजी के दहेज चला के मार देलस, तब पाकिस्तानी 7 खानदान तक ले मामा बनते रह जाइए। पाकिस्तान को शराफत सिखा देंगे, हिंदुस्तान की तहजीब दिखा देंगे। घुसपैठी अब और ना करना, वरना कश्मीर तो क्या लाहौर में भी